राइट। सो इन आर लास्ट क्लास बेटा वी स्टार्टेड विद एक्सरसाइज 10.4। फर्स्ट क्वेश्चन वी हैव डन, सेकंड क्वेश्चन वी हैव डन, नाउ वी हैव टू डू द थर्ड क्वेश्चन। यस, सो एक्सरसाइज 10.4, थर्ड क्वेश्चन। इफ टू इक्वल कॉर्ड्स ऑफ अ सर्कल इंटरसेक्ट्स विद इन द सर्कल, प्रूव दैट द लाइन ज्वाइनिंग द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन टू द सेंटर मेक्स इक्वल एंगल विद द कॉर्ड। नाउ लेट अस ड्रॉ द फिगर एंड अंडरस्टैंड व्हाट डस दिस क्वेश्चन मींस। वी आर सेइंग इफ टू इक्वल कॉर्ड्स ऑफ अ सर्कल, सो we will draw a circle and two equal chords, say this A, B and C, D. Oh, 1 minute. They intersect within the circle. A, B and C, D are two equal chords and they intersect within the circle. Prove that the line joining the point of intersection to the center. Now this is the point of intersection, right? Let us say this as point M and this is the center O. Prove that the line joining the point of intersection to the center, this is the line. This is a line from the point of intersection to the center. We have to prove that it makes equal angles with the chord. This line, which angle this line is making with the chord? This angle 1 and this angle 2, right? We have to prove that angle 1 is equal to angle 2. Again, let us read the question. Two equal chords, A, B and C, D are two equal chords. They are intersecting within the circle at point M. We have to prove that the line joining from the point of intersection to the center, this is the line joining from the point of intersection to the center, it is making equal angle with the chord. Chord कहाँ है ये? कि ये वाली line chord के साथ जो angle बनाती है, इस chord के साथ और इस chord के साथ जो angle बनाती है, वो angles क्या हैं? Equal. Means we have to prove angle 1 is equal to angle 2. It is very easy. What we will do? Let us take point P. We will draw perpendiculars. Just make the figure. I will make you write what you have to write. We will draw OM perpendicular to AB and ON perpendicular to CD, right? After making the constructing the perpendiculars, we will take these two triangles. Now, since the chords are equal, therefore OM will be equal to ON. Equal chords are equidistant from the center. This angle 1 is equal to angle 2, each 90 degree, and OP is equal to OP common. Therefore, by right angle, hypotenuse, and side, the triangles are congruent. This, therefore, we can say angle OPM is equal to angle OPN by CPCT. You can give the name number to also to these angles, or you can write the name also. Right? I hope the question is clear. So write down given. Given likhe beta. A circle with the center O. A circle with the center O in which chord AB is equal to chord CD and P is
point of P is point of intersection of AB and CD. जल्दी लिखिए गिवन. टू प्रूव एंगल OPM, OPA, अभी हमने कंस्ट्रक्शन नहीं लिखी इसलिए हम M नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे OPA, OPA, ठीक है, इज इक्वल टू OPC. आप OPM, OPN भी लिख सकते हो, कंस्ट्रक्शन बाद में लिख लेंगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, उससे नंबर नहीं कटते. और कंस्ट्रक्शन भी लिख लो बेटा, ड्रॉ OM परपेंडिकुलर टू AB एंड OM परपेंडिकुलर टू CD. स्टूडेंट्स प्लीज कम इन द क्लास इन टाइम. From tomorrow onwards, after 1 o'clock, I will not allow anyone to enter in my class. इतने बच्चों को थोड़ी इंटरनेट प्रॉब्लम होती है, कभी आते हैं कभी जाते हैं. So now I'm going to start with the proof. In triangle OMP and triangle ONP. Yes, Renuka. मैम आपका बोर्ड विजिबल नहीं है, बहुत ज्यादा ब्लर है, कुछ भी नहीं नजर आ रहा. बेटा यहाँ से तो क्लियर रहा है जो यहाँ से मैं देख रही हूँ तो. एनीवन एल्स टू होम द बोर्ड इज ब्लर. मम्मी यस ब्लर है बोर्ड. आई डोंट नो मैम, कैमरा एक्चुअली क्लीन नहीं है इसकी वजह से लग रहा है. ऐसा कुछ नहीं है बेटा, एक मिनट कैमरा क्लीन कर देती हूँ. मैम आपका बैंडविड्थ कम है. क्या बोल रहे हो, सिर्फ ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पर थोड़ी लाइट है, बाकी तो सारा क्लियर है. रुको मैम, नेट खराब है. बस फिर मैम क्या करें. देखो पहले 3 क्लासेस लगी हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आई किसी क्लास में. हाँ जी प्रणय बोलो, आप अनम्यूट करो और बोलो क्या कहना है. रेनुका कुछ क्लियर हुआ है? नो मैम वैसे ही है. बेटा एग्जिट करके एंटर करके देखो और क्या कह सकती हूँ मैं. मैम मैं एंटर करती हूँ दोबारा. हाँ जी बेटा विजिबल है बोर्ड, करवाऊँ क्वेश्चन. चलो देखो, इन ट्राइंगल ओ एम पी एंड ओ एम पी, OM is equal to ON. Reason is equal chords are equidistant from the center. OP is equal to OP common, angle 1 is equal to angle 2 each 90 degree, therefore सारा कुछ भी नहीं दिख रहा मैम. मैम कुछ नहीं कर सकते हैं बेटा, अपना इंटरनेट ठीक करो फिर, या फिर आप एडजस्ट करो. मैम सारी क्लासेस लगाई मेरा बिल्कुल ठीक. फिर बच्चे युग मैं बता क्या करूं, अब बता आप बता दो.
मैंने भी आपसे पहले 3 क्लासेस ली हैं, उसमें तो किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं आई। मे बी इंटरनेट का इशू अब हो गया हो, क्या कुछ नहीं कर सकते अब। आई विल गिव यू द स्क्रीनशॉट, मैक्सिमम आई कैन डू दिस बाय RHS रूल। दिस इंप्लाइज एंगल OPM इज इक्वल टू एंगल OPN बाय CPCT। इसी को हम लिख सकते हैं, देयरफॉर वी कैन से एंगल OPA is equal to OPC. OPM, OPN means this angle only. OPN, OPA, बात एक ही है। Now only those students. मैम दूसरे ट्रायंगल का नेम क्या है? ONP. अब सिर्फ वो बच्चे हैंड रेस करो जिनको बोर्ड में कुछ भी दिख नहीं रहा, जिनको बोर्ड सब कोई कुछ नहीं दिख रहा। मैंने अनम्यूट करने को तो कहा ही नहीं, सिर्फ हैंड रेस करने को कहा। स्टूडेंट्स टू होम द बोर्ड इज नॉट क्लियर एट ऑल, अरे सो आई होप द बोर्ड इज क्लियरली विजिबल टू एवरीवन नाउ। So noted. Shall I start the next question? चलिए next question देखिए बेटा। Three girls, Reshma, Salma and Mandeep are playing a game by standing on a circle of radius 5 meter drawn in a park. Reshma throws a ball to Salma, Salma to Mandeep, Mandeep to Reshma. If the distance between Reshma and Salma and Mandeep is 6 meter each, what is the distance between Reshma and Mandeep? Now, let us understand. Idhar dekho. Three girls, Reshma, Salma and Mandeep are playing a game by standing on a circle of radius 5 meter. यहाँ है Reshma, ठीक है। Reshma ने Salma की तरफ बॉल पास की, Salma to Mandeep and then Mandeep to Reshma. रेशमा ने सलमा को बॉल पास की, सलमा ने मंदीप को की, मंदीप ने फिर से रेशमा को कर दी, ठीक है। और क्या कहा है क्वेश्चन में, दिस इज द सेंटर। इस सर्कल का जो सेंटर है मींस जो रेडियस है वो कितना है, 5 मीटर। दिस इज द सेंटर एंड व्हाट एल्स इज गिवन, इट इज गिवन दैट द डिस्टेंस बिटवीन रेशमा एंड सलमा एंड मंदीप इज 6 मीटर। ये जो है ये दोनों का डिस्टेंस कितना है, 6 मीटर। वी हैव टू फाइंड द डिस्टेंस बिटवीन रेशमा एंड मंदी। हमें क्या फाइंड करना है अल्टीमेटली, आर एम। सो नाउ मेक द फिगर। नाउ राइट डाउन विवान, लिखे बेटा। थ्री गर्ल्स रेशमा सलमा, क्विकली राइट डाउन। थ्री गर्ल्स रेशमा सलमा एंड मंदीप आर स्टैंडिंग ऑन द सर्कल, आर एस एम लिख लो शॉर्ट में। थ्री गर्ल्स रेशमा सलमा एंड मंदीप आर स्टैंडिंग ऑन अ सर्कल ऑफ रेडियस 5 सेंटीमीटर एट पॉइंट आर एस एंड एम। पहले पूरा नाम लिख लेना, एट पॉइंट आर एस एंड एम। R for Reshma, S for Salma, M for Mandeep. Three girls, Reshma, Salma and Mandeep are standing on a circle of radius 5 meter at point R, S and M respectively. ठीक है, आगे लिखिए।
कॉर्ड आर एस इज इक्वल टू कॉर्ड आर एस इज इक्वल टू कॉर्ड एस एम इसके आगे लिख लो इज इक्वल टू 6 मीटर आर एस और एस एम इक्वल है 6 मीटर नाउ बेटा लिसन अब हमने क्या करना है ये गिवन में लिख दिया टू फाइंड लिखो टू फाइंड डिस्टेंस आर एम टू फाइंड डिस्टेंस आर एम क्या करेंगे हम इस सेंटर पॉइंट ओ से We will make a perpendicular from O. We will make a perpendicular OA perpendicular to RM, meeting at point S. Construction likho. Construction. Draw OA perpendicular to RM when produced meets at point S. Now proof. Since OA is perpendicular to RM This implies RA is equal to AM. Yes or no? Beta, it's 128. Okay, so I'll take 2-3 minutes extra. Let us complete this question. अगर ये line इसके perpendicular है, ये क्या है? ये chord है ना? RM is the chord of the circle. We know perpendicular from the center to the chord bisects the chord. So if this OA is perpendicular to RM, then we can say that RA is equal to AM, perpendicular from center of circle to chord bisects the chord. ठीक है? इसको दे दो number one. Also, angle OAM. And angle RAS is equal to 90 degree. ये लिखने की जरूरत नहीं है ये तो understood ही है कि अगर हमने ये perpendicular बनाया तो ये भी 90, ये भी 90. So what we are going to do now? ये बहुत easy है यहां तक तो easy है सिर्फ हमने construction की है construction के base पे हमने लिख दिया कि ये इसके equal है We want to find this RM. How we will find? What we will do? Beta, we will apply Pythagoras theorem in this triangle. और उससे हम क्या निकालेंगे ये RA. फिर हम Pythagoras theorem लगाएंगे इस triangle पे. उससे भी हम क्या निकालेंगे RA, RA square. जैसे कल एक question किया था, ठीक है ना? वो पहले वाला कौन सा था? हमारा radius वाला question था जो. दोनों में आर ए स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी फिर इक्वेट करेंगे उसके उससे हमारे पास क्या निकलेगी एक वैल्यू अल्टीमेटली वी विल गेट द वैल्यू ऑफ आर ए वी वांट टू फाइंड आर एम आर एम इज व्हाट डबल ऑफ आर ए ठीक है सो लेट अस सॉल्व हा ये लिखिए सबने नाउ इन राइट ट्राइंगल
OAS. In right triangle, ARS. इतना लिखो बेटा, ये कल करवाऊंगी, टाइम ज्यादा लगेगा, जल्दी जल्दी में नहीं करना. I'll make this figure again and I'll start from this Pythagoras theorem. यहां तक लिखो, ये कल करवाऊंगी दोबारा. किसी ने कुछ पूछना यहां तक? एनी डाउट? नोट कर लिया? कर दू क्लास एंड? सो वी विल कंटिन्यू विद दिस क्वेश्चन टुमारो. ठीक है बेटा.